अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज हमारे पास है क्यू मोबाइल X700 प्रो 2। इसको चार्जिंग बेस का प्रॉब्लम है। इसको चार्जिंग जो है वो प्रॉपरली वर्क नहीं करता, कभी लग जाए तो हिल जाता है, प्रॉब्लम करता है। अब ये देखिए लग गया है, अब यहाँ से डिस्कनेक्ट हो गया, ये यहाँ से ये डिस्कनेक्ट हो गया है। तो हम इसका चार्जिंग पोर्ट चेंज करेंगे आज। वो मैं आपको गाइड कर दूंगा कि कैसे हम इसका चार्जिंग पोर्ट चेंज करेंगे। ये देखें, ये हमारे पास है X700 प्रो 2 में। तो गाइस स्टार्ट करते हैं। कोशिश मैं करूँगा कि ज़्यादा लंबी वीडियो ना हो, कम टाइम में वीडियो बन जाए ताकि आप ठीक तरह से समझ भी आपको आ जाए। और कोशिश कीजिएगा शुरू से लेके लास्ट तक आप वीडियो देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो। ये फ़र्स्ट टाइम मोबाइल ओपन हो रहा है गाइस। ये जो इसका चार्जिंग पोर्ट पहले लगा हुआ है वो ओरिजिनल है, तो हम जो इसका जैक लगाएंगे वो भी अच्छी क्वालिटी में होगा, लूज़ क्वालिटी नहीं होगी। ये ओरिजिनल फिटिंग में है, थोड़ा सा इसलिए टाइट है फिटिंग अभी। गाइस ये देखिए हमने ओपन कर लिया और इसकी फ़िटिंग जो है वो वाकई में बहुत ज़्यादा टाइट थी, जिसकी वजह से इतना टाइम लगा है। वैसे इतना प्रॉब्लम होना नहीं था, इतना लेट नहीं होना था, हमने साथ ही हमने क्लियर कर लेना था। ये स्ट्रिप जो है पावर आना वाली वॉल्यूम वाली, ये अक्सर डैमेज हो जाती है। काफ़ी हमारे जो भाई हैं मोबाइलों का काम करते हैं, रिपेयरिंग का काम करते हैं, तो उनसे गुजारिश है कि ये थोड़ा सा एहतियात से इसको निकाल लिया करें, पावर आना वाली स्ट्रिप को, ताकि आपको बाद में प्रॉब्लम ना करे। ये इसका रिंगर है, हम इसको इसकी जगह से उतार देते हैं क्योंकि हमने अभी मदरबोर्ड बाहर निकालना है। हम इसके जो कनेक्शन है वो बाद में हम कर देंगे। ओके, ये इसका कैम बाहर निकाल दिया हमने। ये इसका चार्जिंग पोर्ट आ गया, ये इसका चार्जिंग वाला जैक आ गया। ये डैमेज है, अंदर से प्रॉब्लम कर रहा है, चार्जिंग प्रॉपरली वर्क नहीं कर पा रहा।
आप शुरू से लेके लास्ट तक हमारी वीडियो देखें। इसमें शक्कर का इस्तेमाल भी करते हैं, उससे थोड़ा सा काम आपका इजी हो जाएगा। आप अगर शक्कर का भी यूज़ करेंगे तो बेस जो है वो आप बिल्कुल अच्छे तरीके से लगा पाएंगे। दोस्तों, मैं चाहता हूँ कि हमारी वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो ताकि आप बोर ना हो। तो स्टार्ट में मेरी कोशिश यही होती है कि मैं वीडियो जो है वो कम टाइम में बनाऊं ताकि आप ठीक से देख पाएँ। साइज़ में ज़्यादा ना हो वीडियो, इसलिए मैं पहले मेरा दिल कर रहा था कि मैं फ़ोन ओपन करके फिर जो है वो वीडियो स्टार्ट करें, लेकिन सोचा कि नहीं, ऐसे नहीं। जो भाई मुझे देख रहे हैं उनको ठीक से समझ आ जाए। गाइस, ये 5 जो पीछे 5 पॉइंट होते हैं चार्जिंग पोर्ट के, ये सारा काम इनका होता है। अगर आप मीटर से मल्टीमीटर से चेक कर सकते हैं आप, जो आपको बेहतर बता देगा। आपने इनकी सबकी रीडिंग जो है वो चेक करनी है, उसके बाद आपने फिर ये पॉइंट सोल्व करने हैं ताकि गाइस, अब हम ये चेक करेंगे कि ये फ़ोन चार्जिंग करता है अभी भी या नहीं करता। वैसे हम अगर डिजिटल मीटर पे भी हम चेक करें तो हमें इससे अंदाज़ा हो जाएगा कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। ये देखें गाइस, मैं आपको बेहतर में बता दूं, ये हमारा डिजिटल मीटर आ गया। हम यहाँ से इसको आउटपुट में कर देते हैं 5 वोल्ट में, जिधर से हमें, मैं आपको दिखाऊं, ये हमारा पॉजिटिव है। ये देखिए 4 पॉइंट पे आ रहा है, यानी जो हमारा होता है कि चार्जिंग सेव के लिए कि 4.5 वोल्ट जो है वो आने चाहिए, 4.5 पॉइंट जो है वो वोल्टेज आने चाहिए, वो हमारे आ रहे हैं। हमारा ये चार्जिंग जी वाला जो प्रॉब्लम है ये क्लियर हो गया है। तो 100% जो है ये क्लियर हो गया है। तो मैं इसका रिज़ल्ट जो है वो आपको दिखा दूँ। ये प्रॉब्लम गाइस 110% हमारा क्लियर हो गया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगेगी। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें हमारी वीडियो पे, और बेल आइकन पे आप क्लिक लाजमी कीजिएगा, ऑल पे कर दीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।
दोस्तों वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, तो मैं चाहूँगा ऐसे कि मैं आपको ओनली चार्जिंग जैक चेक करवा कर जो है वो वीडियो क्लोज़ कर दूँ। ये इस पे मैंने चार्जिंग पे लगा दी है। अब हमें कंफर्म, ये चार्जिंग पे हमारा फ़ोन लग गया है। तो दोस्तों ये यहाँ पे चार्जिंग स्टोर भी करेगा, और शो तो आपके सामने कर रहा है 20% है इसमें, तो पहले ये चार्जिंग नहीं लग कर रहा था। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट इंशाल्लाह आपसे मिलेंगे एक नई वीडियो में। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।